नमस्कार संग मैंने जय जगन्नाथ। बर्तमान में बाहरी पड़ू गंजाम जगह बुलायापी। चलतु मो भिडियो आप प्रथम शेष पर्यटन कंटिन्यू रुहतु आउ शेष कमेंट जनइबे जे सेटा कौ जगह कि जनइबी जे से जगहटा हूँ कौटी आपण मैंने जी आ से जगह भरपूर एंजॉय करके आसबे जमा भी स्किप करेंगे। बर्तमान आम ये बोटिंग कर देखु केते पानी बैशाखी भारी खुशी अच्छी। जगहटा हूँ कौटी आपण मैंने केबे बोटिंग करछंदी निहाती कमेंट माध्यम जनइबे। मुस्कान ये होचंदी मुस्कान मामा। कि पानी केते सुंदर एटा काठरे तैयारी हेछि ना डंगाटा। आम गाँव रे जो दिया होछि पेज कुंडा दिया होछि सेही डंगा भलिया देखा जाଉଛି। पहरी पहरी पड़े कि पवन गोपाल गोपा कि सुंदर जगह ये दांतुरी दांत नहीं हो दांतुरी कुआड़े जाइछि। सबु बैसाखी गाधे गले आम बैसाखी खाई खजरी मूले गुआ खाऊछि तो आग दांत नहीं। ये ऊपर की सुंदर जगह है। ए लोकटी किए आपण कमेंट माध्यम रे जणांती ए लोकटा को कोते देखिछंती आपण माने। ये तो सबुठ पिला ही जाउछि आ। ये होछि मोर गोटे धन पछरे बइछि मोर आउ गोटे मन। चलो बुली देखिबा आपण मानको केमिति लागिबो आपण कमेंट माध्यम रे जणेबे। आ ये को जगह आपण जदि जानि चंदी ताहले कमेंट रे लिखंतु। आपण कमेंट रे लिखिले म निहाती रिप्लाई करबी। ओके बाय रहिलु पुणी देखा नेक्स्ट वीडियो रे।